अगर किसी मछुआरे के जाल या हुक में टूना मछली फंसती है तो ये उस मछली को तुरंत बाहर नहीं निकालते हैं और ऐसा करना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। असल में ये मछली सबसे तेज होने के साथ साथ बेहद डरपोक भी होती है और जब भी इसे खतरा महसूस होता है तो इसकी बॉडी बहुत ही ज्यादा हीट करने लगती है, जिसकी वजह से इसका मांस पूरी तरह से खराब हो जाता है। लेकिन कांटे में फंसने के बाद जब इसे थोड़ी देर तक पानी में तैरने दिया जाता है और शांत किया जाता है तो इसका मांस खराब नहीं होता है। फिर इसे तुरंत निकालकर बर्फ में लगाना पड़ता है ताकि बाजार में इसकी अच्छी कीमत मिल